हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे। फिर से एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि आज हमारे पास है एक होम थिएटर जो कि छोटा सा है, लेकिन इसमें जो अभी ये बिल्कुल भी वर्किंग कंडीशन में नहीं है। वायर वगैरह यहाँ इधर इधर की जो भी है कटी हुई है, वॉल्यूम वगैरह भी ख़राब है। तो इस वीडियो में इसको प्रॉपर तरीके से ठीक करेंगे और देखेंगे क्या क्या इसमें फ़ॉल्ट हुआ है, और सभी फ़ॉल्टों को ठीक करेंगे और इसको आपको चला कर देके दिखाएंगे। तो देखिए, मैं आपके सामने ही इसको ओपन कर रहा हूँ। तो चलिए देख लेते हैं इसमें क्या क्या प्रॉब्लम है। यहाँ पर मुझे इसमें एक वॉल्यूम भी ख़राब लग रहा है, जो कि नीचे वाला वॉल्यूम है ये मुझे ख़राब लग रहा है। तो इसको भी चेंज करेंगे और देखेंगे। तो मेरे पास एक पहले से ही वॉल्यूम है, ये भी सिंगल वॉल्यूम होता है और डबल भी है मेरे पास। तो मैं इसमें देखूँगा डबल चलता है सिंगल चलता है, क्योंकि मेरे पास भी ये वॉल्यूम बिल्कुल नए नहीं है। तो देखूँगा मैं किस तरीके से कौन सा वॉल्यूम इसमें चलता है और कैसे काम करता है। तो चलिए इसको वॉल्यूम को लगाते हैं एक बार और फिर देखते हैं ये चलता है नहीं चलता है। My tears like rain run down the window. I repeat your name, losing no wisdom. My tears like rain run down the window. I repeat your name, losing no wisdom. देखिए, यहाँ पर मैंने वॉल्यूम के कनेक्शन कर लिए हैं, लेकिन ये अभी कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है। और यहाँ पर ये एफएम मोड में मैं इसको लगा रहा हूँ, और एफएम मोड में वो आवाज़ तो आती है जैसे कि एफएम नो सिग्नल होता है, वो आवाज़ आती है, लेकिन यहाँ पर कोई भी रिस्पॉन्स नहीं है अभी। और यहाँ पर मैं वॉल्यूम को भी आपको टेस्टिंग करके दिखा देता हूँ। देखिए, यहाँ पर ये थोड़ा वॉल्यूम आवाज़ कर रहा है, यानी कि आईसी तो इसकी सही है, और ये बिल्कुल भी रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है एफएम मोड में। तो इसमें देखना है कि यहाँ पर क्या प्रॉब्लम है, या ये इस आईसी पर इसकी आवाज़ आती है या नहीं आती है। तो उसी चीज़ को हमको देखना है। तो चलिए, मैं जो इसमें ये स्पीकर लगा हुआ है इसकी जो वायर है वो दूसरी आईसी पर लगा कर देखता हूँ, हो सकता है कि वहाँ पर चल जाए। तो चलिए ये काम मैं करता हूँ और फिर आपको चेक कराता हूँ। देखिए, जैसे ही मैंने यहाँ पर स्पीकर की दूसरी आईसी पर वायर को कनेक्ट किया और यहाँ पर जो एफएम की नॉइज़ है वो आने लगी है काफ़ी अच्छे से, और ये वॉइस यहाँ पर निकलने लगी है। तो यहाँ पर वॉल्यूम से भी कुछ वर्क कर रहा है, तो ज़्यादा ढंग से तो नहीं कर रहा है लेकिन कर रहा है। तो यहाँ पर मैं दूसरा स्पीकर भी आपको लगा कर दिखाऊँगा इसमें, वो हमको कहाँ पर लगाना है। तो इसमें मैं एक पहले से इसमें एक वायर लगाने वाला हूँ, क्योंकि ये कुछ वायर मुझको बाहर निकालनी है एक स्पीकर की। तो यहाँ पर मैं इन वायर को निकाल लेता हूँ बाहर, ताकि हमको परेशानी ना हो, क्योंकि यहाँ पर जो ये नॉब लगाने का सिस्टम है उसमें नॉब टूटी हुई है, तो वहाँ पर स्पीकर को लगाना अभी फ़िलहाल के लिए पॉसिबल नहीं है। तो ये मैं यहाँ पर वायर को लगा कर बाहर निकाल दूँगा। तो ये हमारे दूसरे स्पीकर के लिए जो हमारा जो ट्रेवल का होता है वो वाला स्पीकर लग जाएगा, और बेस वाला तो इसमें पहले से ही लगा हुआ है। तो चलिए ये कनेक्शन मैं कर लेता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ। My tears like rain run down the window. लगभग मैंने स्पीकर की वायर को बाहर निकाल लिया और देख ही रहूँगी कि आवाज़ बढ़ गई है, यानी कि दूसरा स्पीकर कनेक्ट होते ही। और देखिए, मैं यहाँ पर वॉल्यूम से भी कम बढ़ भी कर रहा हूँ आवाज़, तो आपको काफ़ी अच्छे से महसूस हो रही होगी। तो अभी फ़िलहाल ये थोड़ा अच्छे से काम कर रहा है, अभी इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
वॉइस में, यानी कि वॉइस बाहर निकालने लगा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं थोड़ा इस पर कुछ चला के भी आपको दिखाऊंगा, लेकिन थोड़ा कॉपीराइट का वीडियो पर आने की संभावना होती है तो उसका थोड़ा डर रहता है। तो फिर भी मैं थोड़ा आपको चला के दिखाऊंगा। तो चलिए थोड़े मैं कनेक्शन थोड़े अच्छे से कर लेता हूँ। ये स्पीकर की जो वायर है, मैंने जो बेस वाला स्पीकर है, इसकी वायर को मुझे थोड़ा एक वायर को हटा के वहीं पे कनेक्ट करना है और एक वायर को मुझे यहाँ पर कनेक्ट करना है। तो ये एक दूसरे की आईसी की मदद से दोनों स्पीकर चलते रहेंगे, कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो चलिए मैं एक काम कर लेता हूँ, फिर आपको थोड़ा चला के दिखाता हूँ। दोस्तों जो मैंने इसमें सिंगल चैनल का जो वॉल्यूम इसमें चेंज किया था वो अच्छे से काम नहीं कर रहा है, तो इसलिए मैं इसमें डबल चैनल का वॉल्यूम लगा रहा हूँ वॉइस कम ज़्यादा करने के लिए। तो उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ चला के इसको, क्योंकि ये वॉल्यूम चेंज करना ज़रूरी है क्योंकि अच्छे से काम नहीं कर रहा है। तो इसमें मैं डबल चैनल वाला लगा रहा हूँ। तो डबल चैनल में जो आगे वाली 3 लैग हैं उन्हीं में मैं लगाने वाला हूँ, पीछे वाली लैग तो डबल चैनल के यानी कि दूसरे चैनल के लिए होती है। तो चलिए मैं इसको लगा लेता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ एक बार चेक करा के। फाइनली दोस्तों जैसा कि आप सुन ही रहे होंगे, काफ़ी अच्छे से ये चलने लगा है, काफ़ी मस्त तरीके से चल रहा है, कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन दोस्तों मुझे इसमें प्रॉब्लम है क्योंकि अगर मैं इसको ऐसे ही चलने दूंगा तो मेरी वीडियो पे कॉपीराइट आ जाएगा और मुझे परेशानी हो सकती है। तो मैं थोड़ा वीडियो को फास्ट कर लूँगा या थोड़ा आगे पीछे कर लूँगा जैसे भी करके, ताकि मेरी वीडियो पे कॉपीराइट ना आए। तो आपने ये सुन तो लिया ही होगा, काफ़ी अच्छे तरीके से चल रहा है। तो मैं इसको वीडियो को कर लेता हूँ और तब तक के लिए इसको फिट कर लेता हूँ। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो जरा भी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।